we're going to have Dr. Vikas Nawaz come and say a few words. And thank you, Dr. Vikas, for preparing this video. Thank you very much, and for watching this video. Before we condemn this brutal killing, this will not be fair कि हम एक किलिंग को कंडेम करें और उससे सारे पीछे वालों की ना करें. ऐसा नहीं हो सकता कि बोटी हराम और शोरबा हलाल. When you condemn this killing, you have to condemn each and every killing that happened out of hatred and inhumanity. Doesn't matter. कनाडा में मरने वाला कैनेडियन पाकिस्तानी खानदान हो सकता है. उसमें जो खातून मरी तल्लत वो मेरी टीचर थी. न्यूजीलैंड में मरने वाले 50 लोग हो सकते हैं. पाकिस्तान में जितनी मैंने आप लोगों को दिखाया, they were all those people who were killed extrajudicially. Junaid Jamshed was beaten on an airport for some remarks. So, आज का मकसद जहां कंडेम करना है वहां हमारी फ्यूचर जनरेशन को उनको उनको सोल्यूशन भी देना, ये भी एक हमारा फर्ज. It's easy to criticize, it's difficult to give them a solution. So, I have a solution today. I made an article called Algorithm. So, I will go over this. So, this name, I selected this name. This is not us. Because those few hundred thousand people, they don't represent us. Sialkot mein jin logon ne 2 din mein $1,00,000 jama kar diya, this is us. Jisne is sare mob mein apni jaan ki baazi laga ke uske aage khada ho gaya Malik Adnan, this is us. वो प्राइम मिनिस्टर इज अस, उसने एक दिन में अगले दिन उसको प्राइम मिनिस्टर हाउस बुला के उसको अप्रिशिएट कर दिया, दुनिया को बताया दिस इज अस. वो सारे न्यूयॉर्कर्स, ये सारे लोग जो इस वक्त यहां बैठे हैं, जो आउट ऑफ नोवेयर एक सेंसिटिव इशू पे बात करने आए हैं, दिस इज अस. मेरी बहुत सारे श्रीलंकन लोगों से बात हुई, मेरे सीनियर्स हैं, मेरे टीचर हैं, प्रोफेसर हैं जिन्होंने मुझे न्यूयॉर्क में पढ़ाया फेलोशिप में. दे आर ऑल वेरी एजुकेटेड पीपल, दे नो दीस फोक्स डोंट रिप्रेजेंट योर कंट्री. They were very happy about this event being happening. Many of them are watching it. So this is us. But this is on us as well. You cannot escape by saying this is not us. Yeah, this is not us. But this is on us. जब हमारे घर का एक मेंबर गलती करता है, हम उसकी मुरम्मत करते हैं. लेकिन बल्कि हम उसने जो गलती की होती है, उसकी कंपनसेशन भी करते हैं. तो आज हम जो हैं, जो मैं भी बोलूंगा थोड़ी देर में, ये कंपनसेशन. इसका नाम है एल्गोरिथम. तो हमारी मेडिकल की जबान में एल्गोरिथम में बोलते हैं कि जब हम किसी डिजीज को डायग्नोस कर लेते हैं, तो जब हम उसका ट्रीटमेंट कर रहे होते हैं, तो हम एक स्टेप वाइज तरीके से चलते हैं कि अगर ऐसा है लैब में, ये है तो ये करना है, ये है तो ये करना है. ये एक डिजीज है, एक्सट्रीमिज्म, एक्स्ट्रा जुडिशियल मर्डर एक डिजीज है. तो इसको ट्रीटमेंट के लिए भी एल्गोरिथम चाहिए. तो अगर फ्यूचर में कोई हमारा, हम जा रहे हैं पाकिस्तान की सड़क पर और हमें सामने एक मॉब एक बंदे को मारता हुआ नजर आता है, तो मैंने क्या करना है? You have to ask 7 questions to yourself. And if you get even a 1 no, you should be out of that mode. पहला question, has this thing happened or is this a rumor? सूरह हजरात की मैंने आयत दिखाई, क्या ईमान वालों, जब तुम्हारे पास कोई ऐसी खबर आए तहकीक कर लो, ऐसा ना हो कि नादानी में किसी को नुकसान पहुंचा. Ask yourself, is it true? If it is no, that's it. No more questions. Get out of here. If it is yes, yeah, it is true that he did something. Next question, did he do this intentionally? Kya usne iradi taur pe kiya ya usse ho gaya? Quran haath mein tha, chhoot gaya. Main bachpan mein itna cycle pe aa raha tha, mere teacher ne mujhe Quran diya tha. Accident hua, motorcycle ne mara, Quran pak niche gir gaya. Galti, intentional nahi tha. Ask yourself, is it intentional? If it is no, that's it. Get out of there. Agar aata hai yes, yeah, he did this out of intention. Ask yourself a third question. Does he have capacity? He is mentally sound. Who can do this kind of thing intentionally in a society where people are sensational, emotional? There is a 295C Act. There is a law. Who will be doing this suicide? Ask yourself. Is he incapacity? Drug to nahi liya? साइको तो नहीं है, हेलुसिनेट तो नहीं कर रहा. देयर आर 100 साइकोलॉजिकल डिजीजेस आई कैन नेम बीइंग अ डॉक्टर, जिसमें हेलुसिनेशन हो सकता है, डिल्यूजन हो सकता है. इफ इट इज अ नो, अगेन गेट आउट ऑफ देयर. एंड इफ इट इज अ यस, नो ही इज नॉट, ही हैज, ही इज वेरी साउंड एंड ही डिड दिस डेलिबरेटली. आस्क द फोर्थ क्वेश्चन टू योरसेल्फ, डू आई हैव द पावर, लीगल एंड शरी पावर टू पनिश हिम? क्या मेरे पास कानूनी इख्तियार है कि मैं उसको प्रोसिक्यूट कर सकता हूं? This will always be a no. Even a judge is passing by
it will be a no for him because he's out of the court. That's a big no. So it's a no, get out of there. If you are teaching this to a young guy who's very emotional, he says, 1929 mein Ghazi Almuddin ne bhi Rajpal ke saath aise kiya tha. Because Ghazi Almuddin is considered a hero in our system. Tell him, logically, pyaar se, 1929 mein 295 seen nahi tha. 1929 mein Pakistan nahi tha. Ek British Raj tha jismein 295 A tha. Aap jis system mein hai, wahan ek law tha. Iska naam hai 295 ABC. We are not condemning law. There is a law. It's a country, they need a law, that's it. There is a law, follow it. At least try to follow it. 295C was there in 1986. There is a law, you cannot compare yourself with Ghazi Almuddin Beta. That's the answer. Daleel, he says, next question. Another emotional question. Hamare mulk mein adalaton mein kya hota hai? Saari umar aap sadte rehte ho. Adalaton ka nizam ko, justice delayed is justice denied. He has a point. But, still, he doesn't have a रीजनिंग बिकॉज जब किसी के घर में चोरी होती है तो आप कोर्ट ही जाते हो ना. किसी के आपका जमीन का मसला है, आप कोर्ट ही जाते हो. आप जाकर उसको फायर तो नहीं मारा. अगर मुल्क का निजाम कमजोर है तो ये मुल्क के ऊपर इसका बार है. अगर जज जान बुझ के किसी को रिलीज करता है, ये जज के ऊपर इसका बार है. आप मुबर्रा हैं. आप एज अ सोसाइटी, आपने अपना काम किया, आपने उसको प्रोसिक्यूट करने के लिए एफ आई आर किया. आप एज अ सोसाइटी मुबर्रा है. रब जाने, जज जाने, आपका काम हो गया. अगला क्वेश्चन, ये भी अपने लोगों को बताने की जरूरत है जो हमें सुन रहे हैं. जिस तरह ये हमारे नजदीक ये चीज एक बहुत बड़ा गुनाह है ऐसा करना, उतना ही गुनाह बस से उससे बड़ा गुनाह इस लॉ को यूज करना भी है. क्योंकि इस तरह आप दो गुनाह करते हैं. नंबर वन, एक तो आप झूठा इल्जाम लगाते हैं और फिर किस हस्ती का नाम इस्तेमाल करके आप इल्जाम लगाते हैं. किस हस्ती का नाम लेके किसके बंदे मार रहे हो, ये बताने की जरूरत है कि इसका कानून को मिस यूज करना इज इटसेल्फ अ ब्लास्फेमी. ये सात क्वेश्चन एवरीवन हैज टू आस्क हिमसेल्फ. एल्डर्स हैव टू टीच द जूनियर्स. आस्क योरसेल्फ ये क्वेश्चन, आंसर से यू विल फाइंड द आंसर. ये हो गया एक इंडिविजुअल लेवल पे एल्गोरिथम. नाउ व्हाट आवर सोसाइटी एज अ जॉइंट सोसाइटी हैज टू डू, द बिगेस्ट रोल इज ऑन उलमा, स्कॉलर्स. बहुत अच्छे अच्छे स्कॉलर्स हैं पाकिस्तान में. पाकिस्तान में ना कानून की इतनी फॉलोइंग है, ना जज की, ना आर्मी की जितनी मेंबर की है. उसको इस्तेमाल करना चाहिए पॉजिटिव. देश नो चूके चुनाचे. अच्छा अगर ऐसे जस्ट से दैट किलिंग अ पर्सन आउटसाइड द कोर्ट, इवन इफ ही हैज डन अ पनिशमेंट, इट्स नॉट यू हु हैज टू किल, इट्स इलीगल, गैर शरई. दे हैव टू टेल देम. वी हैव टू टेल आवर जूनियर्स के नबी पाक की मोहब्बत कतल, गारत, मारना, घसीटना, पीटना, जलाना नहीं है. नबी पाक की मोहब्बत अखलाक, बुर्दबारी, रवादारी, दलील, एहसान. एहसान हमें गलत बताया गया है कि इस्लाम सिर्फ और सिर्फ तलवार के जोर पे फैला. इस्लाम ताइफ वालों को माफ करने से भी फैला. इस्लाम कूड़ा फेंकने वाली की तीमारदारी करने से भी फैला. इस्लाम घोड़ा लेके मदीने की गलियों में अकलियतों की हिफाजत करने से भी फैला. ये हमें गलत बताया गया कि इस्लाम जस्ट ऐसे. ये मेंबर की बहुत अच्छे अच्छे लोग. आई एम वेरी ग्लैड कि दिस टाइम एवरीवन एज अ कंबाइंड सोसाइटी, क्या सिविल सोसाइटी, क्या गवर्नमेंट, क्या आर्मी, क्या जुडिशरी, क्या उलमा, दे डिड अ कंबाइंड स्टेटमेंट. दैट इज अ वे फॉरवर्ड. हमें इसको कंडेम करना. लॉ जो मेकिंग एजेंसीज है यानी हमारा पार्लियामेंट, उस पर भी एक कानून आया होता है कि दे हैव मेड वन कानून 295C, दे शुड मेक अनदर वन. जो इसको मिस यूज करता है उसकी क्या पनिशमेंट. दे शुड मेक एन एग्जाम्पल आउट ऑफ द पीपल हु एक्यूज अदर्स फॉर सेकेंडरी गेन. दैट्स अप टू आवर पार्लियामेंट. अनदर टू रेस्पेक्ट ऑल पॉलिटिकल पार्टीज, दे गिव अ जॉइंट स्टेटमेंट, दे आल्सो कंडेम दिस. थर्ड थिंग, यहाँ पे उनका रोल भी आता है जो हमारे यहाँ हमारी एजेंसियां कभी कभी पॉलिटिकल गेन्स के लिए कुछ ऐसी मजहबी जमातों को इस्तेमाल करती है. उससे मुल्क में एक्सट्रीमिज्म को बढ़ावा मिलता है. लेकिन अगर एज अ सोसाइटी भी हम सिर्फ ये 7-8 सवाल अपनी जात से कर रहे हैं, आई एम श्योर यू विल नॉट गेट, यू विल गेट एटलीस्ट वन नो. एंड व्हेन यू गेट वन नो, यू शुड बी आउट. ये बहुत जरूरी, मैं इसको स्पीच को छोटा करूंगा. ये इसीलिए जरूरी है कि कल अगर मिशाल मरा है, आज अगर ये मरा है, पहले खुशाब में मरा है, फिर तासीर मरा है, कल हमने से निकल सकते, हमारा भाई हो सकता है, हम खुद हो सकते. उस दिन हर इंसान के अंदर एक एक्टिविस्ट पैदा होता है.
तब तक नहीं एक्टिविज्म पैदा होता जब तक उसके घर में आए। उस पेन को महसूस कीजिए जो उसके बच्चों ने किया, उसकी माँ ने किया। तो ये हमें आज फैसला करना है, हमें ये सवाल जो मैंने 7-8 बताए हमें करने पड़ेंगे। हम नहीं करेंगे हौज़े कौसर में सवाल होंगे, जवाब देने पड़ेंगे। जब उस हस्ती के आगे जिसका नाम इस्तेमाल करके ऐसा किया जाता है, लोग अपने कटे में गले लेके आएंगे और कहेंगे ये है और इसने मारा था। तो शर्मिंदगी से बचना है तो ये हमें अडॉप्ट करना पड़ेगा। और मैं इस नजम पे उठाई है कि ये हमें क्यों करना पड़ेगा। ये शहर सहर ज़दा है सदा किसी की नहीं, यहां खुद अपने लिए भी दुआ किसी की नहीं। सब अपने अपने फसाने सुनाते जाते हैं, निगाहे यार मगर हम नवा किसी की नहीं। मैं आज जद पे अगर हूं तो खुश गुमा ना हो, मैं आज जद पे हूं अगर तो खुश गुमा ना हो, चराग सबके बुझेंगे ये हवा किसी की नहीं। Thank you for your words, Dr. Nawaz.